हेलो दोस्तों, थोड़ा साडे चैनल 'च बहुत बहुत स्वागत है। साडे नाल जुड़े रहने लई, बने रहने लई थोड़ा धन्यवाद। आए दिन असों नवी नोटिफिकेशन दिन्ने, भावें किसी रिजल्ट नूं लैके होवे, टीचर बेस कोई न्यूज़ होवे, या फिर कोई नवी गवर्नमेंट जॉब दी कोई न्यूज़ होवे, पीएस टेट दे कोई नोट्स होन। ते अज असी इदू पहलां 10-15 मिंट पहलां असी तुहानूं लाइव सैशन दित्ता सी, लाइव सैशन दी वीडियो दित्ती सी, जिंदे विच ईवीएस दा टॉपिक तुहानूं करवाया सी। ते ईटीटी टेट पास टीचरां दा जो वड्डा धरना अज लग्गिया सी, रैली होई सी पटियाले विखे, उहदियां तस्वीरां भी तुहानूं अज असी दिखाईआं सी लाइव सैशन दे विच। ते ईवीएस दा टॉपिक भी दित्ता सी, ते इक जिहड़ी नवीं चीज़ जिहड़ी अज असी तुहानूं दित्ती सी उह सी मॉक टेस्ट। ध्यान नाल सुनो जिहड़े इस वीडियो नूं देख रहे है या नवें कैंडीडेट है, तां उहदे विच असी तुहानूं पीएस टेट दा जिहड़ा मॉक टेस्ट, पीएस टेट 2018-19 दा जिहड़ा मॉक टेस्ट, पहला मॉक टेस्ट थोनू अज असी दिता, उहदे विच मैं थोड़े तो क्वेश्चन पूछिया, थोनू 10 सैकेंड दिते, तो तुसी मैनू 10 सैकेंड दे विच आपदा उत्तर जिहड़ा कमेंट किया, वो लाइव सी कमेंट किया, उदू बाद मैं थोनू सही उत्तर दिता। तां इह हुंदा मॉक टेस्ट, जिहदे नाल थोड़ी रिविजन भी हुंदी है, थोड़ा दिमाग भी सोचदा कि इहदा उत्तर इह आ सकदा है। ते ओ क्वेश्चन दा जिहड़ा लैवल रख्या गया सी, ओहो जिहड़ा एग्जाम दे विच तुहानूं लैवल आंदा क्वेश्चन दा, ओ रख्या गया सी, तां करके ओ वीडियो जिहड़ी मॉक टेस्ट दी जिहड़ी अज असी लाइव हो के तुहानूं दित्ती। तां इक गल सारयां नूं मैं इक होर दस दियां कि असी जिहड़ी कम्यूनिटी टैग दे विच चैनल दे विच तुसी जाओगे, चैनल नूं खोलोगे, तां उहदे विच कम्यूनिटी टैग दे विच जाके तुसी, असी इक कम्यूनिटी पाई हुई है, ਉਹ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਇਹ ਲਿਖਿਆ ਹੈ ਕਿ ਡੇਲੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਸੀਂ ਜਿਹੜੇ ਪੀਐਸ ਟੈਟ ਦਾ ਮੋਕ ਟੈਸਟ ਦਿਆ ਕਰਾਂਗੇ, ਡੇਲੀ ਮੋਕ ਟੈਸਟ, ਲਾਈਵ ਮੋਕ ਟੈਸਟ, ਉਹ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿਆ ਕਰਾਂਗੇ 8 ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ 8:30 ਵਜੇ ਦੇ ਕਰੀਬ, ਜਾਂ 9 ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ 9:30 ਵਜੇ ਦੇ ਕਰੀਬ ਰਾਤ ਨੂੰ। ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਸਾਨੂੰ ਕਮੈਂਟ ਕਰਕੇ ਇਹ ਦੱਸਣਾ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ 8 ਤੋਂ 8:30 ਵਜੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੋਕ ਟੈਸਟ ਲਾਈਵ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ, ਜਾਂ 9 ਤੋਂ 9:30 ਵਜੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਾਤ ਨੂੰ ਮੋਕ ਟੈਸਟ ਜਿਹੜਾ ਲਾਈਵ ਚਾਹੀਦਾ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਮੋਕ ਟੈਸਟ ਕੀ ਹੁੰਦਾ, ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਸਾਨੂੰ ਕਮੈਂਟ ਕਰਕੇ ਦੱਸਣਾ, ਤੁਸੀਂ ਦੱਸਣਾ ਕਿੱਥੇ ਹੈ, ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਟੈਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਚੈਨਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਟੈਗ ਬਣਿਆ, ਜਾਂ ਤੁਹਾਡੀ ਸਕਰੀਨ ਉੱਤੇ ਹੀ ਆ ਜਾਊਗਾ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਟੈਗ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਉਹਦੇ ਉੱਤੇ ਅਸੀਂ ਲਿਖਿਆ ਹੋਇਆ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪੀਐਸ ਟੈਟ ਦੇ ਮੋਕ ਟੈਸਟ ਕਦੋਂ ਚਾਹੀਦੇ ਹੈ, 8 ਤੋਂ 8:30, 9 ਤੋਂ 9:30, ਜਿਹੜਾ ਟਾਈਮ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸੈੱਟ ਲੱਗਦਾ ਤੁਸੀਂ ਉਹਦੇ 'ਤੇ ਕਲਿੱਕ ਕਰ ਦਿਓ। ਜਿਹੜੇ ਟਾਈਮ 'ਤੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕਲਿੱਕ ਹੋਇਆ, ਮਤਲਬ ਵੋਟਸ ਜਿਹਦੇ 'ਤੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਆਈਆਂ, ਅਤੇ ਉਸ ਟਾਈਮ 'ਤੇ ਅਸੀਂ ਡੇਲੀ ਰਾਤ ਨੂੰ ਲਾਈਵ ਹੋਇਆ ਕਰਾਂਗੇ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਫਿਰ ਦੱਸਦੇ ਹਾਂ, ਅਸੀਂ ਡੇਲੀ ਲਾਈਵ ਹੋਇਆ ਕਰਾਂਗੇ, ਲਾਈਵ ਹੋ ਕੇ ਤੁਹਾਡੇ ਤੋਂ ਅਸੀਂ ਜਿਹੜੇ ਮੋਕ ਟੈਸਟ ਸੋਲਵ ਕਰਵਾਇਆ ਕਰਾਂਗੇ, ਤੁਸੀਂ ਸਾਨੂੰ ਉੱਤਰ ਦਿਆ ਕਰਨਾ 10 ਸੈਕਿੰਡ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਿਹੜੀ ਤੁਹਾਡੀ ਰਿਵੀਜ਼ਨ ਵਧੀਆ ਹੋਊਗੀ। ਅਤੇ ਇੱਕ ਹੋਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸ ਦਈਏ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਵੋਟ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰੋ, ਤੁਹਾਨੂੰ 8 ਤੋਂ 8:30 ਵਜੇ ਦਾ ਟਾਈਮ ਚਾਹੀਦਾ, ਜਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ 9 ਤੋਂ 9:30 ਵਜੇ ਦਾ ਪੀਐਮ ਟਾਈਮ ਚਾਹੀਦਾ ਰਾਤ ਨੂੰ, ਤੁਸੀਂ ਦੱਸੋ ਜ਼ਰੂਰ ਸਾਨੂੰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਹੜਾ ਟਾਈਮ ਚਾਹੀਦਾ। ਜਿਹੜੇ ਟਾਈਮ 'ਤੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵੋਟ ਆਉਣਗੀਆਂ ਉਹ ਟਾਈਮ ਜਿਹੜਾ ਆਪਾਂ ਲਾਈਵ ਹੋਣ ਦਾ ਚੈਨਲ 'ਤੇ ਫਿਕਸ ਕਰ ਦਾਂਗੇ। ਅੱਜ ਵੀ ਮੈਂ ਲਾਈਵ ਹੋਇਆ ਸੀ, ਕਈ ਕੈਂਡੀਡੇਟ ਨੇ ਕੁਐਸਚਨ ਵੀ ਪੁੱਛੇ ਸੀ, ਉਹ ਕੁਐਸਚਨਾਂ ਦਾ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਉੱਤਰ ਵੀ ਦਿੱਤਾ। ਡੇਲੀ ਦਿਆ ਕਰਾਂਗੇ ਮੋਕ ਟੈਸਟ, ਡੇਲੀ ਲਿਆ ਕਰਾਂਗੇ, ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਬਣੇ ਰਹੋ। ਅਤੇ ਅੱਜ ਜਿਹੜੀ ਆਪਾਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਹੁਣ ਜਿਹੜਾ ਟੋਪਿਕ ਹੈ ਬਾਲ ਵਿਕਾਸ ਦਾ, ਅਗਲਾ ਟੋਪਿਕ ਬਾਲ ਵਿਕਾਸ ਦਾ ਆਪਾਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਪਾਰਟ 8 ਹੈ ਇਹ ਬਾਲ ਵਿਕਾਸ ਦਾ, ਅਤੇ 29ਵੀਂ ਵੀਡੀਓ ਹੈ ਇਹ ਪੀਐਸ ਟੈਟ ਦੀ, 28 ਵੀਡੀਓ ਇਦੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਅਸੀਂ ਦੇ ਚੁੱਕੇ ਹਾਂ। ਤੁਸੀਂ ਬਸ ਲਾਈਵ ਜ਼ਰੂਰ ਸਾਡੇ ਡੇਲੀ ਤੁਸੀਂ ਲਾਈਵ ਸੈਸ਼ਨ ਦੇਖਿਆ ਕਰਨਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਲਾਈਵ ਸੈਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਮੋਕ ਟੈਸਟ ਜਿਹੜਾ ਆਪਾਂ ਸੋਲਵ ਕਰਿਆ ਕਰਾਂਗੇ, ਤੁਹਾਡੀ ਵੀ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਰਿਵੀਜ਼ਨ ਹੋਊਗੀ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਪੇਪਰ ਦੀ ਵਧੀਆ ਤਿਆਰੀ ਹੋਊਗੀ, ਤੁਹਾਡਾ ਕੌਨਫੀਡੈਂਸ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਵੀ ਇਨਕਰੀਜ਼ ਹੋਊਗਾ। ਤੁਸੀਂ ਡੇਲੀ ਲਾਈਵ ਵੀਡੀਓ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜ਼ਰੂਰ ਆਉਣਾ। ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹਾਂ ਬਾਲ ਵਿਕਾਸ ਦਾ ਅੱਗੋਂ ਕਿ ਪ੍ਰੀਖਿਆ ਵਿੱਚ ਨਕਲ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਕਿਵੇਂ ਰੋਕਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ, ਕਿਵੇਂ ਰੋਕਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਪ੍ਰੀਖਿਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਕਲ, ਉਹ ਹੈ ਉੱਤਰ ਨੰਬਰ 1, ਵੱਖ ਵੱਖ ਪ੍ਰੇਸ਼ਨ ਪੱਤਰ ਮੁਹੱਈਆ ਕਰਕੇ, ਕਿ ਵੱਖ ਵੱਖ ਪ੍ਰੇਸ਼ਨ ਪੱਤਰ ਆ ਜਿਹੜੇ ਮੁਹੱਈਆ ਕਰਕੇ ਜਿਹੜੀ ਪ੍ਰੀਖਿਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਕਲ ਹੈ
रोकनी चाहिए है। अगला, विद्यार्थियों की सिक्ख्या निर्भर करती है अध्यापकों से, समाज से, माता पिता से या होल इन्हों सारिया पर। तो इनकी ऑप्शन आऊगी इन्हों सारिया पर, क्योंकि अध्यापकों पर भी निर्भर करती है, समाज पर भी, माता पिता से भी, तो करके ये ऑल दे उत्ते सारिया दे उत्ते। असी थोनू डेली पी एस चैट दियाँ वीडियो दिने हैं, जो थोड़ा पी एस चैट का रिजल्ट आया तो असी थोड़े डॉक्यूमेंट तुसी सानू करे हो, असी थोड़े तो पूछांगे कि किन्ने कैंडीडेट है जिहड़े पास हो गए, क्लीयर कर गए पी एस चैट नू, जिहड़े साडे नाल जुड़े है। बस साडा यही मेन मोटिव, सही मकसद है कि जिन्ने भी कैंडीडेट साडे नाल जुड़े है, बस वो सारे दे सारे जिहड़े पी एस चैट दे विचों पास हो जाण, फिर सानू उन्हां तों ज़्यादा खुशी होगी कि उन्होंने तैयारी की सी, असी उन्होंने वधिया तैयारी करवाई, अज क्लीयर कर गए पी एस चैट, सानू बहुत खुशी होगी। तुसी भी पढ़िया करो, आपां वधिया मार्क्स लैने हैं पी एस चैट चों। अगला है गया कि मुलांकन होना चाहिए है, मुलांकन मुलांकन किवें होना चाहिए है, रचनात्मक अते जोड़ात्मक दोवें, क्योंकि इन्हें च लिखा रचनात्मक जुड़ात्मक सलाना ते रचनात्मक अते जुड़ात्मक दोवें। तो इनकी ऑप्शन आएगी ऑप्शन नंबर चार, रचनात्मक अते जुड़ात्मक दोवें। तुसी वीडियो नू शेयर जरूर करया करो ते लाइक तो तुसी जरूर करया करो। अगला क्वेश्चन है कि विद्यार्थियों की कारगुजारी के मुलांकन लई की मापदंड होना चाहिए है, जिहड़ा विद्यार्थियों की कारगुजारी है उन्होंने मुलांकन का जिहड़ा मापदंड है वह की होना चाहिए, किवें होना चाहिए उन्होंने जिहड़ा मुलांकन है, वो है समस्यावां दे हल दी योग्यता, जिहड़ा समस्यावां दे हल दी योग्यता जिहड़ा उन्हां दा मुलांकन लई जिहड़ा मापदंड होना चाहिए। अगला कि प्रीख्या की वार्षिक प्रणाली सही रूप में विद्यार्थियों की योग्यता का निरीक्षण करती है, कि तुसी विचार करोगे, उस पेपर च लिखा आ सकता कि प्रीख्या की वार्षिक प्रणाली सही रूप में विद्यार्थियों की योग्यता का निरीक्षण करती है। तो इनकी ऑप्शन तुसी दोगे कि कोई विचार नहीं, ऑप्शन नंबर तीन, क्योंकि ये आप नहीं कह सकते कि वार्षिक सही प्रणाली जी विद्यार्थियों की योग्यता का निरीक्षण कर सकती है या नहीं। तो अगला क्वेश्चन है कि अध्यापकों की कारगुजारी के मुलांकन लई की मापदंड होना चाहिए है, जिहड़े अध्यापकों की कारगुजारी की है, इहदा मुलांकन किवें हो सकता है, कि विद्यार्थियों का प्राप्ति पद्धर, जिहड़ा विद्यार्थियों का प्राप्ति पद्धर है, भी विद्यार्थियों ने किन्नियां प्राप्तियां कीतियां, भी उन्होंने किन्ने इनाम लए है, उन्होंने किन्नियां मतलब वधिया मार्क्स लए है, वह अध्यापक की जिहड़ी कारगुजारी की है उहदा मुलांकन कर सकती है। जिवें हुण तुसीं देखो मैं तुहानूं रोज़ वीडियो दिंदा, हर टॉपिक दियां आपां तुहानूं बना के वीडियो दिंदे हां, मेरी कारगुजारी है साडे चैनल की जिहड़ी कारगुजारी का मुलांकन उदों होगा जदों तुसी टैट पास कर गए, जदों तुसी थोड़े टैट का जिहड़ा रिजल्ट आ गया, क्योंकि उदों होगा सानू सही मायने च पता लगू भी असी अज किन्ने कु पास होए हैं। अगला, अनुचित सज़ा रोकण का साधन, अनुचित साधन रोकण का वधिया ढंग है, अनुचित साधन जिहड़े रोकण दा सब तो वधिया ढंग कहड़ा है, जिहड़े प्रीख्या दे विच अनुचित साधन हुंदे है, जदों प्रीख्या देण जाने हैं अनुचित साधन हुंदे है जिहड़े, उन्हां नूं रोकण दा वधिया ढंग कहड़ा, सख्त निगरानी, सख्त निगरानी। थोड़े विचार विच की विद्यार्थियों नूं प्रीख्या पास करन लई किसी भी साधन का प्रयोग करन दी इजाजत होनी चाहिए है, विद्यार्थी नूं प्रीख्या पास करन लई की कोई साधन मुहैया करवाना चाहिए है, तुसी ये लाओगे कि नहीं कोई भी साधन नहीं, सिर्फ विद्यार्थी कोले आपका दिमाग ते आपका पेशेंस होना चाहिए है। तुसी अपने विद्यार्थियों की तरक्की का किवें पता लगाओगे, भी जे अपने विद्यार्थियों ने किन्नी तरक्की की है तो तुसी किवें पता लगाओगे, रिकॉर्ड रख के भी उन्हों का रिकॉर्ड है जिहड़ा थोड़े कोले होना चाहिए है,
कि मेरे 100 विचों 50 विद्यार्थी पास होए, 100 चो 80 होए, या 100 चो 100 विद्यार्थी पास होए। अगों लिखे है कि मौजूदा प्रीख्या प्रणाली का मुख्य दोष की है। यहाँ दोष है जोड़ा मुख्य हुआ वास्तविकता तो दूरी, जड़ी वास्तविकता तो दूरी जड़ी अपनी हुण दी प्रीख्या प्रणाली ने वह बनाई हुई है। तो अगला क्वेश्चन है कि एक अध्यापक के तौर पर मैं अपना कर्तव्य समझदा हाँ, की कर्तव्य समझदा हाँ? ये ऑप्शन नंबर 2 कि अपने सारे विद्यार्थियों दियाँ उत्तर पत्रियाँ जड़ी आंसर शीट है दे मुलांकन विच निरपक्ष ते न्यायकारी बनना। तुसी देखो कि जोड़ा विद्यार्थियों की उत्तर पत्रिका होंगी है आंसर शीट, उनका मुलांकन आ जोड़ा निरपक्ष ते न्यायकारी रूप दे विच करना। ये ना होवे कि जोड़ा विद्यार्थी मैनू जानता है या मेरा आपदा कोई रिश्तेदार है उन्हें मैं 10 विचों 10 नंबर लगावा, तो जोड़ा विद्यार्थी मेरी क्लास च वधिया पढ़ रहा है उन्हें मैं 10 चो 7 नंबर लगावा। ये जी मुलांकन है ये ठीक नहीं हुंदा क्योंकि ये निरपक्ष नहीं गा, ये पक्षपात वाला जोड़ा मुलांकन है। तां करके आपां नूं निरपक्ष जोड़ा ते वधिया न्यायकारी जोड़ा मुलांकन करना चाहिए है। अगला क्वेश्चन है कि विद्यार्थियों विच रट्टेबाजी की आदत घट करन दा सब तो वधिया ढंग कहड़ा है? उन्हां नूं रचनात्मकता नूं उत्साहित करना, क्योंकि इहो जिहे क्वेश्चन है जिहड़े एग्जाम दे विच ज़्यादा पूछे जाण दे चांसिस हुंदे है क्योंकि विद्यार्थियों नूं लै के। तो यह रचनात्मकता नूं उत्साहित करना, जिहड़ी रचनात्मकता हुंदी है इहनूं उत्साहित करना, यह जिहड़ी उहनां दी रट्टेबाजी नूं घटा दिंदी है कि उन्हां नूं रचना दे नाल करवाउणा। प्रीख्या अते मुलांकन विचकार मुख्य अंतर की है? ये दसो कि प्रीख्या अकादमिक प्राप्तियां दा मापदंड है जबकि मुलांकन संपूर्ण व्यक्तित्व दे विकास दा मुलांकन है। प्रीख्या की है अकादमिक प्राप्तियां दा मापदंड, तो जबकि मुलांकन की है संपूर्ण व्यक्तित्व दे विकास दा मुलांकन। तुसीं आई इहदी डेफिनेशन नूं याद रखना है। जेकर एक विद्यार्थी प्रीख्या विच दुर्व्यवहार करता है एक अध्यापक दे तौर पर तुसी की करोगे? और ऐं एग्जाम दे विच पूछा जा सकता है। तो यह है ऑप्शन नंबर 2, मैं उसकी प्रीख्या के नतीजे विच उसका नुकसान नहीं करांगा। जेकर एक विद्यार्थी प्रीख्या विच दुर्व्यवहार करता है तो एक अध्यापक दे तौर पर मैं उसकी प्रीख्या के नतीजे विच उसका नुकसान नहीं करांगा। ये इनकी ऑप्शन है जी राइट ऑप्शन है। तुसी ध्यान नाल एग्जाम दे विच ऑप्शन देनी है। मैं थोनू उद्दे भी दस्या सी कि ए बी सी ते डी, तुसी ये जड़ियाँ ऑप्शनज है इन्हां नूं तुसी ध्यान नाल फिल करना है। ये ना होवे तुसी उपर थले कर दो उहदे नाल जिहड़े तुहाडे 2 क्वेश्चन है गलत हो जाणगे। प्रीख्या भवन विच दहशत वाले माहौल नूं रोकण लई की करना चाहिए जिहड़ा सरकार नूं? जिहड़ा दहशत वाला कई बार माहौल बन जाता है तो उन्हें रोकने लई सरकार नूं अमन चैन बरकरार रखने की बेनती करनी चाहिए है। की करना चाहिए कि सरकार नूं अमन चैन बरकरार रखने की जिहड़ी बेनती है वह करनी चाहिए है। यह सी बाल विकास के क्वेश्चन जो अज असी थोनू टॉपिक दिता। तुसी सानू जे किसी नूं कम्यूनिटी टैग का ना पता लगे तुसी सानू इसे वीडियो दे विच कमेंट करके थल्ले दस दिओ कि थोनू कितना समा चाहिए। वैसे तुसी स्कीजा ट्यूशन सर्च करोगे चैनल दे उत्ते ता एक पासे जो आ वाली आ गोला बनया हुंदा इत्थे स्कीजा ट्यूशन पाया स्टडी पाया इत्थे सबसक्राइबर ते सारा कुछ लिखिया हुंदा तुसी इहदे ते क्लिक करके ता इधरले पासे उपर तुसी ऑप्शनस लिखिया होणगियां कि लिखिया हुंदा चैनल वाले प्लेलिस्ट ते इत्थे कम्यूनिटी पाया होगा उत्ते वो कम्यूनिटी उत्ते तुसीं क्लिक करके उत्थे उपर ही लिखा आ जाऊगा टाइम 8 तो 8:30 ते 9 तो 9:30। तुसीं वोट सानू जरूर करो, तुसीं बने रहो साडे नाल, होर भी वीडियो देवांगे न्यूज़ भी देवांगे, बने रहो तुसीं साडे नाल। धन्यवाद।